आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्यूब को किस तरह से सॉल्व किया जाता है। क्यूब के टोटल 6 फेसेस होते हैं और इसके जो बीच वाले बिट्स होते हैं ये ना मूव होते हैं, मूव नहीं होते। अगर हम इसको आगे पीछे ऊपर नीचे कैसा भी मूव करें, लेकिन ये जो बीच वाले सेंटर के पीसेस होते हैं ये मूव नहीं होते हैं। तो अगर हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे ग्रीन को, तो ग्रीन के एग्जैक्टली नीचे है ब्लू और टोटल जो 4 साइड्स है आजू बाजू के वो येलो, रेड, वाइट एंड ऑरेंज। क्यूब को सॉल्व करने से पहले हम यहाँ पर कुछ देख लेंगे कि कुछ मूवमेंट्स को हम क्या बोलेंगे। जैसा कि अगर हम सीधे हाथ से यानी राइट हैंड से अगर हम आगे की तरफ यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहे हैं तो इसको हम बोलेंगे आर, और अगर वही एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रिवर्स करेंगे तो आर डैश। अगर हम जैसे आर को यहाँ पर घुमा रहे थे तो एल के लिए हमें नीचे की तरफ यानी पीछे की तरफ घुमाना पड़ेगा, ये एल है, और आगे की तरफ अगर घुमाएंगे ये एल डैश। अगर हम सामने से ऐसा घुमाएंगे यानी क्लॉकवाइज तो ये है एफ़ और इसका ऑपोजिट होगा एफ डैश। उसी तरीके से जैसे ये एफ़ था तो यहाँ पर है बी और इसका ऑपोजिट होगा बी डैश। और ये जो ऊपर वाला साइड है यानी अप, अगर हम ऐसे घुमाएंगे तो ये होगा यू और इसका अगर हम उल्टा घुमाएंगे ये होगा यू डैश। नीचे की तरफ देखेंगे तो ये ऐसे घुमाने से इसको हम बोलेंगे डी और ऐसे रिवर्स घुमाने से इसको बोलेंगे हम डी डैश। चलो स्टार्ट करते हैं कि कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे। तो मैं यहाँ पर ये कंसिडर कर रहा हूँ कि ग्रीन, तो हमें सबसे पहले ये याद रखना है कि सॉल्व करना स्टार्ट करने से पहले कि हमें यहाँ पर प्लस बनाना है। तो जब हम ग्रीन कलर को कंसिडर कर रहे हैं तो इसके आजू बाजू में यानी बगल में इसके क्या है, जैसा कि वाइट है तो वाइट या ऑरेंज और या येलो या ग्रीन या रेड के साथ यानी ये कलर्स के साथ ग्रीन वाला कलर मैचिंग होना चाहिए। जैसा कि यहाँ पर है वाइट, तो मैं क्या करूँगा, ये वाइट को नीचे के लेयर में लूँगा। तो ये वाइट आ गया है नीचे के लेयर में। अब नीचे के लेयर में आने से अब मैं इसको वाइट से मैच कर लूँगा और इसको ऊपर की तरफ ला लूँगा 2 टाइम्स। अगर हम ऊपर की तरफ करेंगे तो ये ऊपर की तरफ आ गया, तो ये हो गया ग्रीन और ये हो गया वाइट। नेक्स्ट अब हम करेंगे ग्रीन को तलाश करेंगे, ग्रीन को येलो के साथ, यहाँ पर येलो के साथ है तो हम इसको क्या करेंगे नीचे के लेयर में ले लेंगे। फिर उसके बाद में इसको येलो से मैच कर लेंगे। मैच करने के बाद में यहाँ पर नीचे की तरफ ग्रीन है तो इसको अगर हम ऊपर की तरफ 1 2 टाइम्स अगर घुमाएंगे तो ये ग्रीन के साथ मैच कर चुका है। नेक्स्ट इसी के साथ हम देखेंगे यहाँ पर ऑरेंज है तो ऑरेंज को ऑरेंज के साथ मिलाएंगे। तो जब हम ऑरेंज को ऑरेंज के साथ मिला रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हमें ग्रीन मिल रहा है तो ग्रीन को हम ऊपर करेंगे तो ये ग्रीन से मैच कर चुका है। फिर ये जो हमारा डिस्टर्ब हो गया था पीस उसको हम वापस ला लिए। नेक्स्ट यहाँ पर रेड के साथ ग्रीन है, जस्ट वी नीड टू ब्रिंग इट अपसाइड, तो ऊपर की तरफ ला लेंगे तो ये ग्रीन हो गया। तो इस तरीके से हमारा प्लस भी बन चुका है और इसके साथ साथ ये आजू बाजू में ये रेड से मैच कर रहा है, ये वाइट वाले सेंटर पीस से मैच कर रहा है, ये ऑरेंज और ये येलो से। नेक्स्ट है हमें कॉर्नर पीसेस को करेक्ट करना है। तो कॉर्नर पीसेस को करेक्ट करने के लिए हम देखेंगे पहले नीचे के लेयर में कौन सा ग्रीन है। तो यहाँ पर ग्रीन है और वाइट ऑरेंज है, तो हम इसको क्या करेंगे, ये पीस को वाइट और ऑरेंज के बीच में इसको प्लेस करेंगे। जैसा कि यहाँ पर है वाइट एंड ऑरेंज, तो ये वाइट और ऑरेंज पीस के बीच में आ चुका है। अब इसको हम, क्योंकि ग्रीन ये साइड है मतलब ये तरफ है, तो हम इसको यहाँ पर घुमाएंगे और ये वाले लेयर को नीचे की तरफ लाएंगे, इसको रिवर्स लाएंगे और इसको ऊपर की तरफ भेज देंगे। तो ये पीस हमारा करेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट अब हम नेक्स्ट वाले अगले ग्रीन के लिए तलाश करेंगे। जैसा कि यहाँ पर ग्रीन है, ग्रीन के साथ है येलो एंड ऑरेंज, तो येलो ऑरेंज के बीच में हम रखते हैं ग्रीन। यहाँ पर रखने के बाद क्योंकि ये ग्रीन यहाँ पर है तो ग्रीन को हम इस डायरेक्शन में रोटेट करेंगे और इसे नीचे लाएंगे और उसको वापस लाकर ऊपर की तरफ भेज देंगे। तो ये हो गया, ये हमारा कॉर्नर पीस करेक्ट। नेक्स्ट अगर हम देखेंगे तो 2 ग्रीन है वो 2 ऊपर के साइड है, तो इसको हमें नीचे लाना होगा। तो नीचे लाने के लिए हम ऐसा करेंगे,
ऐसा करने के बाद अगर हम यहाँ पर रोटेट करते हैं और वापस लाते हैं तो हमें ग्रीन पीस यहाँ पर मिल चुका है। इसके साथ यहाँ पर रेड एंड येलो है, तो येलो और रेड के बीच में हम इसको रख देंगे। रखने के बाद अगर हम, क्योंकि ग्रीन यहाँ पर है, तो यहाँ पर मूव करने के बाद इसको नीचे लाते हैं और वापस रख के ऊपर की तरफ लाएंगे तो ये पीस अपने करेक्ट जगह पर, करेक्ट पोजीशन पर आ चुका है। नेक्स्ट यहाँ पर है ग्रीन, तो ये ग्रीन को हम यहाँ से मूव करेंगे और ऊपर की तरफ ये करने के बाद, क्योंकि ग्रीन यहाँ पर है और इसके साथ रेड एंड वाइट है, तो रेड और वाइट के बीच में इसकी पोजीशन हम कर देंगे। अब यहाँ पर ग्रीन है, क्योंकि ये लेयर में ये तरफ ग्रीन है, इसीलिए हम इसको यहाँ पर मूव करके इसको नीचे लाकर वापस रखकर ऊपर की तरफ कर देंगे। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट लेयर कंप्लीट। अब हम जो है सेकेंड लेयर के लिए ये मिडिल पीसेस को करेक्ट करेंगे। उसके लिए हमें एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि जो नीचे वाला जो सेंटर पीस है वो है ब्लू, तो नीचे के लेयर में हमें ऐसा पीस ढूंढना है जो कि ब्लू ना हो। तो ब्लू ना हो, जैसा कि यहाँ पर रेड एंड येलो है, तो मैं ये रेड है इसीलिए मैं रेड को मैच कर लूँगा। यहाँ पर रेड के साथ येलो है, तो मैं क्या करूँगा, ये जो येलो है यहाँ पर रोटेट नहीं करेंगे हम, इसके अपोजिट डायरेक्शन में इसको रोटेट करने के बाद ये जो लेयर है इसको हम नीचे लाएंगे और इसको वापस रख कर ऊपर की तरफ रख देंगे। ठीक है, इससे क्या होगा, एक हमें ग्रीन पीस मिलेगा और ग्रीन पीस इस लेयर में है, यहाँ पर ये इस डायरेक्शन में है, तो हम क्या करेंगे, इस डायरेक्शन में रोटेट करके एक लेयर को नीचे ला लेंगे, यानी आर डैश करेंगे, फिर वापस रख कर ऊपर की तरफ ला लेंगे। इससे क्या होगा, ये पीस हमें करेक्ट पोजीशन पर मिल जाएगा। नेक्स्ट, अब हम नीचे के लेयर में बिना ब्लू वाला कोई एक पीस ढूंढते हैं, मिडिल वाला, जो कि ये है वाइट एंड रेड। तो अब मैं क्या करूँगा, वाइट को वाइट से मैच करूँगा। करने के बाद क्योंकि रेड ये इस तरफ है, तो मैं इसको अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट कर कर ये पीस को यहाँ पर वापस रख कर ऊपर की तरफ कर दूँगा। अब हमें मिला है ग्रीन, वो भी इस डायरेक्शन में, तो इस डायरेक्शन में रोटेट करके इसको नीचे लाएंगे और वापस रख के ऊपर की तरफ। तो ये हो गया हमारा करेक्ट पीस। इस तरीके से हमारे दो पीस करेक्ट हो चुके हैं। ऑलरेडी यहाँ पर एक पीस करेक्ट है, तो यहाँ पर हम नेक्स्ट पीस के लिए तलाश करेंगे जो कि येलो ऑरेंज है। येलो यहाँ पर हो गया, ऑरेंज इस तरफ है, तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करके वापस लेके आके फिर हम ऊपर की तरफ कर देंगे। अब हमें मिला है ग्रीन और यहाँ पर ये साइड है येलो, तो ग्रीन को ग्रीन डायरेक्शन में रोटेट करके वापस लेके आके ऊपर की तरफ। तो इस तरीके से हमारा सेकेंड लेयर कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम देखेंगे थर्ड लेयर कंप्लीट करने के लिए हम टोटली इस क्यूब को रोटेट कर देंगे। अब जो हम फॉर्मूला यानी जो एल्गोरिथम करने वाले हैं वो उसके लिए यहाँ पर 4 केसेस हैं। तो वो 4 केसेस अगर मुझे यहाँ पर ब्लू मिलता था तो उसके लिए हम ये फार्मूला 3 टाइम्स अप्लाई करते थे, उसके बाद हमें ऐसा मिल जाता था। ठीक है, ऐसा मिल जाने के बाद अगर हम ये फार्मूले को अब एक बार अप्लाई करते थे तो हमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन मिलती थी, जो कि हम हॉरिजॉन्टल रख के फिर से एक बार वो फार्मूला अप्लाई करते थे। फिर वो फार्मूला अप्लाई करने के बाद हमें प्लस मिल जाता था। क्योंकि अब हमें प्लस नहीं मिल चुका है तो हम अब क्या करेंगे, वो फार्मूले को अप्लाई करेंगे। तो फार्मूला ये है FR U R डैश U डैश F डैश। ठीक है, ये फार्मूला हो गया। इसके बाद में हमें मिली है एक हॉरिजॉन्टल लाइन। ये जो लाइन है ये हमारे से हॉरिजॉन्टल रहनी चाहिए। नेक्स्ट, अब हम क्या करेंगे, फिर से एक बार ये फार्मूले को अप्लाई करेंगे ताकि हमें प्लस मिल सके। FR U R डैश U डैश F डैश। अब ये फार्मूला करने पर हमें मिल चुका है प्लस। नेक्स्ट, प्लस मिलने के बाद में हम ये देखेंगे कि ये क्या ये पीस मैच कर रहा है ये सेंटर वाले पीस से। जी हाँ, ये पीस मैच कर रहा है, लेकिन ये और ये पीसेस मैच नहीं कर रहे हैं। तो अगर ये मैच नहीं कर रहे हैं, अगर हम रोटेट करके देखते हैं कि क्या ये पीसेस मैच कर रहे हैं, जी हाँ ये पीसेस मैच कर रहे हैं, लेकिन ये जो आजू बाजू के पीसेस है ये मैच नहीं कर रहे हैं। तो अगर ये मैच नहीं कर रहे हैं तो मैच करने के लिए हमारे पास एक एल्गोरिथम है, और वो एल्गोरिथम अगर हमारे पास 3 तरीके के अलग अलग कंडीशंस हो सकते थे, जैसा कि ये पीसेस
अगर आमने सामने वाले मैच होते थे तो वो एल्गोरिथम को हम 2 टाइम्स कर सकते थे, ठीक है। अगर हमें ऐसा आ रहा तो हम सिर्फ और सिर्फ एक बार वो एल्गोरिथम को करेंगे। जैसा कि एल्गोरिथम है RU2, 2 टाइम्स हमें U को घुमाना है, R डैश U डैश R U डैश R। तो इससे क्या होगा, हमारे सारे जो सेंट्रल वाले पीस है ये करेक्ट हो जाएंगे। अगर हमें ऐसा दिख रहा है कि ये करेक्ट नहीं है तो इसको जस्ट एक बार रोटेट करने पर हम देख सकते हैं कि ऑरेंज ऑरेंज से मैच कर चुका है, वाइट वाइट से मैच कर चुका है, रेड रेड से मैच कर चुका है और येलो येलो से मैच कर चुका है। नेक्स्ट, अब हमारे सेंट्रल वाले पीसेस करेक्ट हो चुके हैं। अब हम ये चेक करेंगे क्या ये कॉर्नर वाले पीस करेक्ट है नहीं है। तो अगर ये कॉर्नर वाले पीस करेक्ट नहीं है तो हम अभी एक एल्गोरिथम अप्लाई करने वाले हैं। जैसा कि यहाँ पर रेड येलो और ब्लू के बीच में रेड येलो ब्लू है तो ये पीस करेक्ट है। नेक्स्ट, येलो ऑरेंज और ब्लू के बीच में ये है येलो ऑरेंज ब्लू, तो ये भी पीस करेक्ट है और ये भी पीस करेक्ट है, ये भी पीस करेक्ट है। बट यहाँ पर क्या है, ये जो ब्लू कलर है मुझे ऊपर होना चाहिए था, ठीक है, तो वो ऊपर नहीं है, तो इसीलिए हम क्या करेंगे, एक एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे। तो अगर हमें ये कॉर्नर वाले पीसेस करेक्ट ना होते थे तो हम एल्गोरिथम जो यूज़ करने वाले थे वो था L डैश U R U डैश L U R डैश U डैश, ठीक है। यहाँ पर मुझे ज़रूरत नहीं है तो मैं वो एल्गोरिथम यूज़ नहीं करने वाला हूँ, मैं सीधा डायरेक्टली नेक्स्ट एल्गोरिथम यूज़ करने वाला हूँ ये पीस को यहाँ ऊपर ब्लू लाने के लिए। वो है R डैश D डैश R D, R डैश D डैश R D, R डैश D डैश R D, R डैश D डैश R D। जैसा कि हम देख सकते हैं ये पीस करेक्ट हो चुका है, ये ब्लू हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, जो रॉन्ग वाला पीस है उसकी पोजीशन यहाँ पर रखकर फिर से एक बार यही एल्गोरिथम अप्लाई करते हैं। एल्गोरिथम है R डैश D डैश R D, R डैश D डैश R D। एक बार रोटेट करने से हमें ये करेक्ट मिल जाएगा। तो ये हो गया हमारा क्यूब रेडी। तो अगर हम एल्गोरिथम की प्रैक्टिस कर लेंगे और इसको अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे तो हम तेज़ी से इसको कर सकते हैं।